आज का डिटेलिंग का जो प्रोडक्ट है उसका नाम है सिनकप DX। सो माई सेल्फ दिलीप फ्रॉम फार्मा स्कूलिंग। डॉक्टर फॉर ड्राई कफ एंड एलर्जी कफ प्लीज़ प्रिस्क्राइब सिनकप DX। इज अवेलेबल in 60 ml and 100 ml. Each 5 ml contain dextromethorphan 15 mg, CPM 2 milligrams and phenylphrin 5 milligram. Doctor for sure and fast relief from respiratory symptoms, please prescribe Sincap DX syrup. Dr. Sincap DX syrup is effective in the treatment of dry cough, smoker cough, allergic cough and cold, and flu-like symptoms and post-nasal drip. Dr. Sincap DX is act as a suppressant. It is anti-allergic, nasal decongestant, and soothing agent. So, doctor, please prescribe Sincap DX in dry cough. थैंक यू। सो दोस्तों, यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए जिसका मीनिंग आपको मैं समझाना चाहूँगा। ड्राई कफ जो होता है ये विदाउट बलगम होता है, इसमें म्यूकस नहीं होता है, इसकी वजह से हमारे ड्राई खांसी होती है। और एक दूसरे टाइप का कफ होता है वेट कफ, जिसमें हमारा बलगम निकलता है। ओके, तो ये जो कंटेंट है डेक्स्ट्रोमेथाम्फेटामिन एंड CPM एंड फेनिलफ्रिन, ये सिर्फ ड्राई कफ में यूज़ किया जाता है। और यहाँ पे कुछ इंडिकेशन दिया है जिसमें हम सिनकप DX प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। जैसे स्मोकर कप जो होता है वो इट्स कॉज बाय द टॉक्सिन इन सिगरेट। मतलब जो लोग सिगरेट्स पीते हैं उसमें जो टॉक्सिन होता है उससे स्मोकर कप होता है। ड्राई कप विदाउट बलगम, एलर्जिक कफ एंड कोल्ड, पर्टिकुलर एलर्जी की वजह से खांसी हो सकती है, डस्ट एलर्जी या ऐसा कुछ भी हो सकता है। फ्लू लाइक सिम्टम्स मतलब बुखार आने के वजह से भी, जो मतलब जनरली खांसी, सर्दी, खांसी, बुखार साथ में होता है। पोस्ट नज़ल ड्रिप का मीनिंग होता है बॉडी प्रोड्यूसेस एक्सेस म्यूकस। जो एक्सेस म्यूकस हमारी बॉडी जनरेट करती है, तो उस सिचुएशन को पोस्ट नज़ल ड्रिप कहा जाता है। ये था हमारा वीडियो। थैंक यू। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों, इसके जो सिमिलर ब्रांड्स ड्राई कप के लिए जो मार्केट में अवेलेबल है उनके नाम कुछ इस तरह है। टस्क्यू DX, LSSF, एल्कोप सिरप, एस्टाकैन DX का भी नाम आपने सुना होगा, चेरी कॉप सिरप, उसके बाद में आता है बेनीड्रिल सिरप, उसके बाद में आता है स्कोरिल D+, लिनकोडस DX, ये भी एक सिरप आता है, ZXSF एंड कॉपसिल सिरप। ये सारे जो कप सिरप है मार्केट में इजीली अवेलेबल है, और ये सभी के सभी सिरप ड्राई कप के लिए यूज़ किए जाते हैं। इसका कंटेंट फेनिलफ्रिन, डेक्स्ट्रोमेथाम्फेटामिन, CPM यानी क्लोरोफेनारामिन मैलेट्स ये होता है।